आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल देसी क्योर में। ठंड के मौसम में सर्दी जुकाम होना आम बात है। वहीं कुछ लोगों को मौसम में बदलाव होते ही यह समस्या होने लगती है। आमतौर पर सर्दी जुकाम को लोग गंभीरता से नहीं लेते, जिसके कारण आगे चलकर कई अन्य समस्याएं होने लगती हैं। इन्हीं में से एक है बलगम बनने की समस्या। सर्दी जुकाम वायरल बुखार, इन्फेक्शन और ठंड लगने के कारण अक्सर गले में कफ के बनने की शिकायत होने लगती है। लगातार नाक बहना, छाती और गले में कुछ जमा हुआ सा महसूस होना, सांस लेने में तकलीफ होना, गले में खराश खिचखिच होना, छाती में कफ जमना, ये सब कफ के लक्षण होते हैं। बदलते मौसम में खांसी, जुकाम, बुखार और जैसी बीमारियां होती रहती हैं। इससे गले में बलगम भी जमा सकता है। गले में बलगम से छुटकारा पाने और बलगम वाली खांसी को दूर करने के लिए ना तो आपको बाजार की दवाइयों पर पैसे खर्च करने की ज़रूरत है और इनका साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आप अपने गले के बलगम से छुटकारा पा सकते हैं कुछ घरेलू नुस्खों से। आपको इसके लिए दवाइयों और सिरप लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ घरेलू नुस्खे बताने जा रहे हैं, जिससे आपको 2 से 3 दिन में ही आपके बलगम से पूरी तरह से राहत मिल जाएगी। तो दोस्तों, अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर आप हमारे वीडियो को पसंद करेंगे तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। और इस अचूक घरेलू नुस्खे को जानने के लिए हमारे वीडियो को अंत तक देखिएगा। नुस्खा बनाने के लिए आपको सबसे पहले लेना है काली मिर्च। हाँ दोस्तों, काली मिर्च। काली मिर्च हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद है। शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाती है। इसके बाद दोस्तों, आपको लेना है लौंग। ये सिर्फ एक मसाला नहीं है, बल्कि ये कई रोगों को दूर करने में बहुत ही लाभदायक है। कई छोटे मोटे रोगों को यह दूर कर देता है। फिर लेना है आपको दालचीनी। दालचीनी हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए बहुत ही फायदेमंद है। दालचीनी में भी कुछ ऐसे पोषक तत्व होते हैं जिससे हमारे शरीर में कई रोगों को दूर करने की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। तो दोस्तों, नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको सबसे पहले एक खाली कटोरी में 1 छोटी चम्मच काली मिर्च और इसके साथ ही 1 छोटी चम्मच लौंग भी इसमें डाल लेना है। इसके बाद इसमें छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का डाल लें। फिर इसका एक पाउडर बना लेना है। दोस्तों, इसे मिक्सर में पीसकर अच्छा बारीक पाउडर बना लें। दोस्तों, अब इस बने हुए पाउडर की 1 चम्मच बाउल में लें और इसमें 1 चम्मच शहद डालकर अच्छी तरीके से मिला लेना है। जब ये अच्छी तरीके से मिल जाए तो यह एक गाढ़ा पेस्ट तैयार हो जाएगा। दोस्तों, इसके बाद आपको लेना है कुछ तुलसी की पत्तियाँ। मैंने 4 से 5 तुलसी की पत्तियाँ ली हैं। आप इन्हें कूट के भी ले सकते हैं। इन्हें पेस्ट में डालकर अच्छी तरीके से मिलाइए और फिर 5 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए और 5 मिनट के बाद आप इसका सेवन कीजिए। दोस्तों, जब भी आपको सर्दी जुकाम, खांसी, बुखार या कुछ भी हो या सीने में बलगम जमा हो तो आप यह पेस्ट तैयार कर लीजिए और दिन में 2 से 3 बार इसका सेवन कीजिए। दोस्तों, ध्यान रहे, इसके सेवन के बाद आप आधा से 1 घंटा कुछ खाइए या पानी मत पीजिए। दोस्तों, वैसे तो कफ की समस्या ज़्यादा गंभीर नहीं होती, पर ये जब भी यह लंबे समय तक चलती है तो सांस से जुड़ी रोग हो सकते हैं। अगर बलगम में खून के कुछ अंश दिखे तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। और यह
गंभीर बीमारियों से बचे। बलगम से छुटकारा पाने का सबसे अच्छा तरीका है इसे शरीर से बाहर निकालना, क्योंकि अगर आप बलगम निकल लेंगे तो यह शरीर में वापस चला जाएगा और आपकी बहती नाक को बंद अंदर रखना भी परेशानी बढ़ा सकता है। तो दोस्तों, हमारे बताए गए नुस्खे को आप ज़रूर अपनाएं और आप अपने बलगम से छुटकारा पाएं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और दोस्तों, आप हमारे बताए नुस्खे को अपनाइए और अपना फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करिए। धन्यवाद।